क्या आप जानते हैं, इंसान का दिमाग दर्द महसूस ही नहीं कर सकता क्योंकि इसमें कोई पेन रिसेप्टर नहीं होते। इसलिए डॉक्टर बिना बेहोश किए दिमाग की सर्जरी तक कर सकते हैं। सोचिए, जो पूरे शरीर को कंट्रोल करता है वो खुद दर्द नहीं समझ पाता। ऐसे माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप पढ़ाई या काम में फोकस नहीं कर पा रहे तो बस एक गिलास पानी पी ले। दिमाग को 14% ज़्यादा तेज़ी से काम करने में मदद मिलती है। छींक को रोकना जानलेवा हो सकता है। अगर आप छींक रोकते हैं तो दिमाग की नसें फट सकती हैं और जान भी जा सकती है। छींक को कभी मत दबाइए, ये सेफ्टी सिस्टम है।